हेलो पम्मी डार्लिंग, कैसी हो? कौन? मैं तेरा आशिक बोल रहा हूँ जानू। तू अमन बोल रहा है ना? हाँ, पर तुम्हें सब कैसे पता? तू रामलाल का बेटा बोल रहा है ना? हाँ, पर तुम्हें सब कैसे पता? तू शांतिलाल का पोता बोल रहा है ना? हाँ, पर डार्लिंग ये सब तुम्हें कैसे पता? हरामखोर, मैं तेरी माँ बोल रही हूँ। क्या? तूने मम्मी को नहीं, मम्मी को फोन किया है। तू घर पे आ, फिर मैं तुझे बताती हूँ। मम्मी। तो इस वीडियो आपने देखी होगी। इस वीडियो की दो प्रॉब्लम है। एक तो है इसकी लाइट की, क्योंकि एंड्रॉयड फ़ोन से इस वीडियो को शूट किया है और इसकी जो ब्राइटनेस है वो एक कैरेक्टर से जब दूसरा कैरेक्टर पे जा रहा है तो वो जो फोकस आ रही है, लाइट आ रहा है, इससे करके आपकी और इस वीडियो की जो है रेपुटेशन ही ख़राब करोगी और कुछ नहीं होगी। अगर आपको स्मार्टफोन से वीडियो बनाना है तो आप इससे भी बहुत बढ़िया क्वालिटी की वीडियो बना सकती हो। और आप जो मेरी वीडियो आप देख रहे हो, ये वीडियो भी मेरे स्मार्टफोन को यूज़ करके बनाया हूँ। तो आज की इस वीडियो में एक एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। अगर आप स्मार्टफोन से वीडियो को शूट करना चाहते हो या कॉमेडी वीडियो बनाना चाहती हो, तो मैंने एक वीडियो अपलोड की थी एक ऐप्स की जिसकी नाम HD ब्यूटी कैमरा। तो इस एप्लीकेशन को यूज़ करके अगर आप अपनी वीडियो शूट करती हो तो ब्राइटनेस और फोकस को आप लॉक कर सकते हो, क्योंकि मोबाइल की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है फोकस पे और जो है ब्राइटनेस पे। ये बार बार फोकस करती है, जिससे कि हमारी वीडियो की क्वालिटी और रेपुटेशन दोनों को जो है बहुत ख़राब कर देती है। और एक प्रॉब्लम है इस वीडियो में, अगर आप फ़नी वीडियो बना रही हो तो आपको पीछे जो है फ़नी म्यूज़िक इफेक्ट जो है ऐड करना होती है। तो आज के इस वीडियो हम बताने वाले हैं कि काइनेमास्टर को यूज़ करके आप बड़ी आसानी से जो है अपनी फ़नी वीडियो के पीछे जो है बैकग्राउंड इफेक्ट जो है वो किस तरह से ऐड कर सकते हो। बहुत ही ये ईजी होती है, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ एक है कि हमें जो है 1 सेकेंड की या 2-3 सेकेंड की जो है साउंड इफेक्ट को जो यूज़ करना होती है, लेकिन ऐसे साउंड इफेक्ट नहीं मिलती। तो एक साउंड इफेक्ट रहता है एक वीडियो के अंदर या एक ऑडियो जिसकी जो है आपको लगभग 4 मिनट या 5 मिनट की होगी, तो उसको जो है आपको कट करके कॉपी किस तरह कर सकती है बड़ी आसानी से, तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो दोस्तों, अगर आप यूट्यूब पे वीडियो बनाती हो या सोच रहे हो वीडियो रिलेटिव जैसे कि एडिटिंग, स्किपिंग, ओके, तो और भी कुछ ऐसे ट्रिक मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। या अगर कोई स्टोरी, किस तरह की स्टोरी आप बनाएंगे तो वो ज़्यादा पॉपुलर होगी, तो इसके रिलेटेड बहुत सारे वीडियो में बनाने वाला हूँ। हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल के आइकन को भी क्लिक कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं, काइनेमास्टर को ओपन कर लेते हैं। ये सब तुम्हें कैसे पता? हरामखोर, मैं तेरी माँ बोल रही हूँ। ओह नो! तूने मम्मी को नहीं, मम्मी को फोन किया है। तू घर पे आ, फिर मैं तुझे बताती हूँ। तो दोस्तों, मैं कोशिश करूँगी बहुत ही आसानी से समझाने की। आपको इस वीडियो को देखने के बाद जो है आपको और कुछ नहीं करना है, आप अपनी वीडियो को खुद एडिट कर सकते हो। सो इस वीडियो को थोड़ी सी ध्यान से देखना है। तो यहाँ आपको फास्ट आपकी जो वीडियो को जो है एडिट कर लेना है, फुल आपको एडिट कर लेना है, या नहीं करेंगे तो भी चलेगा। आप फुल वीडियो को एडिट कर सकते हो। अगर आपके पास ऑडियो की जो साउंड इफेक्ट है तो ऑडियो पे जो है इंपोर्ट कर ले, अगर वीडियो पे है तो वीडियो पे जो है यहाँ से इंपोर्ट आपको कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ मैंने जो है मेरे साउंड को जो है ये 3 से 3.5 MB की एक वीडियो है जिस पे सिर्फ ऑडियो जो है साउंड इफेक्ट है, फनी साउंड इफेक्ट मैंने बनाया था। अगर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट्स करो। उसके बाद आपको यहाँ ऑडियो एक्सट्रैक्ट करनी है और वीडियो को डिलीट कर देनी है, और आपकी ऑडियो जो है वो कुछ नीचे इस तरह से आ जाएगी। तो इस पे एक प्रॉब्लम ये है कि जो है हमें 2-3 सेकेंड की जो है फ़नी जो है म्यूज़िक इफ़ेक्ट चाहिए होता है, लेकिन यहाँ जो है 50 के ऊपर से या 50 जो है साउंड इफ़ेक्ट आपको यहाँ मिलेगी, ठीक है। तो ये एक प्रॉब्लम है। तो इसके लिए आपको जो करना है, यहाँ से आपको वीडियो को प्ले करके देख लेनी है कि कहाँ आपको जो है कौन सी जो है
इफ़ेक्ट को बिठानी है, म्यूज़िक इफ़ेक्ट को आपको कौन सी जगह पे बिठानी है और कौन सी जो है आपको जो है म्यूज़िक बिठानी है, तो उस म्यूज़िक को आपको पहले जो है यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। तो हमें यहाँ लास्ट पे जो एक रोना वाला की जो है एक इफ़ेक्ट है, फन इफ़ेक्ट, तो उस पर जो है करेंगे। जो भी वीडियो बनाया है बहुत ही अच्छे वीडियो बनाया है, ठीक है। उसके चैनल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे रखी है, आप जाके देख सकती हो। बस एडिटिंग की थोड़ी प्रॉब्लम है और मैं इस वीडियो को इसीलिए यूज़ कर रहा हूँ एजुकेशन पर्पज़ के लिए कि आप लोग इसे देख के थोड़ी सी सीख सकती हो। तो यहाँ लास्ट जो ये रो रहा है कुछ इस तरह से, तो यहाँ हमने जो है एक फनी इफेक्ट देंगे जैसे कि रेना, तो इसी तरह से एक जो फनी इफेक्ट है ना, तो उस इफेक्ट को अगर आप इस पे दोगी लास्ट पे ऐसे रोने वाले सीन पे, तो वो काफ़ी जो है ज़्यादा इफेक्ट देती है। तो आपको यहाँ से जो है म्यूज़िक को जो है सिलेक्ट कर लेना। आप तो अगर आप इजी से एडिटिंग करना चाहते हो तो फर्स्ट जो वीडियो की लेयर है उस पर आपको पहले आपको वीडियो लेना है, उसके बाद आपको जो है एक बैकग्राउंड जो है सिलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। और इस ऐसे करके अगर आप करेंगे तो ये बड़ी आसान होगी और बहुत ही इजी से आप जो है साउंड इफेक्ट को जो है ऐड कर सकती हो, ठीक है। तो आपको जितनी भी ऑडियो है 2 या 3 मिनट की जितनी भी साउंड इफेक्ट है, इसमें से हमसे बस 2-1 सेकेंड की जो है साउंड इफेक्ट जो है हमें चाहिए। तो बैकग्राउंड के नीचे आपको साउंड इफेक्ट को जो है ऐड कर लेनी है और यहाँ से जो आपको कौन से सीन पे आपको पहले सीन देख लेनी है कि हमें इस सीन पे जो है हमें इस वाले जो है साउंड इफेक्ट बिठाना है। तो यहाँ से जो आपको देख लेनी है और उसके बाद आपको जो है यहाँ से इसको जो है काट कर देनी है आपको, ओके। तो यहाँ से हम इसको कट कर देते हैं, उसके बाद आप टिक पे क्लिक करो, उसके बाद आपको प्ले कर देनी है। जितनी आपको चाहिए वहाँ आप यहाँ से जो है स्टॉप की बटन आपको दिख रहा होगा, इस पर सिंपली क्लिक कर देना है और आपको इसे भी कट कर लेनी है यहाँ से, ओके। और इस वाले जो म्यूज़िक है इस पर आप क्लिक करके रखो तो आपकी मोबाइल थोड़ी सी वाइब्रेशन करेगी और उसके बाद आप अपनी उंगली से जो इसको आपकी उस वाले सीन की नीचे जाके जो है ऐड कर देनी है, ताकि हमें बस 3 सेकंड या 4 सेकंड की म्यूज़िक इफ़ेक्ट चाहिए। और ये म्यूज़िक इफ़ेक्ट की वीडियो या जो भी ऑडियो है आपके पास वो 2-3 मिनट की होगी, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है और बहुत ही ईजी तरीका ये है, ओके। तो आपको यहाँ से जो इसको फिट कर देने, इसकी पोजीशन देख के आपको जो है ऑडियो को और वीडियो को प्ले करके देख लेने हैं बार बार। और आपको ऐसे मत करो कि ये बोरिंग काम है, यूँ नहीं हो जाता है। कैरी और बीबी और अमित यूँ नहीं 10 मिलियन पार कर चुके हैं, इसके लिए थोड़ी मेहनत भी करना पड़ती है, तो बोर होने का नहीं। और भी कुछ ट्रिक मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ जिससे आप बड़ी आसानी से और भी इजी हो जाएगी। तो यहाँ से आप जब बैकग्राउंड के नीचे से आप जब साउंड इफ़ेक्ट को मूव करके लेके आओगे तो वहाँ नीचे और भी अगर इफ़ेक्ट है तो आप पहचान नहीं पाओगी। तो यहाँ से जो आपको करना यह है कि आपको जो भी सही बैठ गया म्यूज़िक, उस पर जो आपको यहाँ पिन की जो आइकन दिख रहा होगा, आपको ये परफेक्टली जो है बैठ गया ये म्यूज़िक और ये इस म्यूज़िक को हमें मूव नहीं करना और कहीं इसको जो है हटाना नहीं है। तो हमें ये इसको जो पिन कर देने, ताकि हम इसको देख सकते हैं कि ये म्यूज़िक सही है और जब जो म्यूज़िक हम जो है मूव करके लेके आएंगे उसको भी हम पहचान सकते हैं। तो जो है लेफ़्ट साइड पे हमारे वीडियो रहेगी और राइट साइड पे जो बैकग्राउंड के नीचे जो यहाँ आपको वीडियो की जो ऑडियो इफेक्ट जो है आपको ऐड कर लेनी है और यहाँ से जो आपको एक एक करके काट के आपको जो है ड्रैग ड्रॉप करके जो आपकी वीडियो पे जो है सेट कर देनी है, ठीक है। तो आई होप कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो और भी कुछ ट्रिक है, आप अभी अगर वीडियो पे हो तो मत छोड़ो, क्योंकि और भी कुछ ऐसे ट्रिक है जो आपको यूज़ करना मैं दिखाने वाला हूँ जिससे आप और भी इजी हो जाएगी। तो गाइस आपसे और रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर दो यार, और साथ पे जो बेल के आइकन है उस भी क्लिक कर देना है। और बड़ी आसानी से और बड़ी जो है ट्रिक मैं बताते रहूँगा जिससे आप बड़ी आसानी से वीडियो एडिटिंग सीख सकती हो, फ़ोटो एडिटिंग मस्त ऐप की बारे में। तो यहाँ से जो आपको और भी ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, आप सिर्फ उंगली पे जो पकड़ कर रहोगी तो आपकी मोबाइल थोड़ी सी वाइब्रेशन करेगी, वो करके इससे उठेगी और उसके बाद आपको इसको जो है उंगली से पकड़ के खींच लेना है इस तरह से, और ये भी जगह दे देगी तुम्हारी जो ऑलरेडी म्यूज़िक है पिन हुआ वो भी आपको इसको जगह दे देगी कि हाँ तुम एक लिख कर जाओ और बिठाओ कहीं भी। तो मस्त एक एप्लीकेशन है, आप इसको यूज़ कर सकती हो।
ओके, तो अगर आपको एक ही म्यूज़िक को और भी कहीं जगह पे अगर ऐड करनी है तो आप जो है उसे डुप्लीकेट करके कर सकती हो। तो इसके लिए आपको बार बार काट करके एंड ड्रैग एंड ड्रॉप करके जो है नहीं लाना है। तो आपको यहाँ से एक ही म्यूज़िक को आपको दोबारा यूज़ करना है। तो इस म्यूज़िक को हमें और एक बार यूज़ करना है साइड पे। तो इस पर टैप करो और यहाँ जो 3 डॉट का ऑप्शन है सिंपल इस पर क्लिक करो, इस पर डुप्लीकेट कर दो और आप नीचे वाले जो म्यूज़िक है इसको ड्रैग करके यहाँ से जो है आपको ऐड कर देनी है। तो जितने सारे एक ही वीडियो या एक ही म्यूज़िक के आपको अगर बहुत जगह पे जो है ज़रूरत होती है तो आप इसी तरह से इसको डुप्लीकेट करके जो है ऐड कर सकती हो। और आपको थोड़ी टाइम देनी है एडिटिंग करते वक्त। जितनी टाइम आप वीडियो शूट करते लगा रही हो कम से कम उतनी टाइम है, उससे थोड़ी कम टाइम तो आपको वीडियो एडिटिंग पे देनी है, ताकि अगर आप अच्छी वीडियो करना चाहती हो तो। ओके, उसके बाद आप अगर इस तरह से जितना चाहे आप हो सके आप सेट कर दो देख के कहीं से। तो आप एप्लीकेशन को यूज़ करो HD ब्यूटी कैमरा, बढ़िया से एक एप्लीकेशन है। अगर मोबाइल से वीडियो शूट करना है तो और इसी तरह से जो आप वीडियो बना सकती हो। और साइड पे उसके बाद आपको करना है इसको जो है सही से फिट कर देनी है। सब जब फिट हो जाएगी तो यहाँ से आपको एक बार प्ले करके देख लेनी है कि अगर आपकी थोड़ी बहुत इधर उधर हो गया है तो आप इसको जो है ड्रैग ऑन ड्रॉप करके अपनी उंगली से जो फिट करके बिठा सकते हो कौन सी म्यूज़िक कहाँ जो है बिठानी है, ठीक है। और उसके बाद आपको जो है ये करना है, यहाँ देख सकते हो जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है तो इस फालतू की हमें ज़रूरत नहीं है। अब इसको हमें डिलीट कर देना है, इसको डिलीट कर देना है और बस सिंपली वीडियो को एक्सपोर्ट कर देना है। सो दोस्तों वीडियो तो पसंद आया होगा, लाइक करो, शेयर करो और अभी अपने मास चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ठोक दो, साथ पे जो बेल के आइकन है उसे भी ठोक दो और बनाओ वीडियो, कमाओ पैसे।